नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तपेश और आप देख रहे हैं गैलेक्सी कंप्यूटर्स। दोस्तों, हमारे कई साथियों ने कमेंट करके मुझे एक ही समस्या से अवगत कराया है और वास्तव में वो समस्या आपकी बहुत बड़ी समस्या है, जो कि मैंने आपके कमेंट से समझी है और जाना भी है इस चीज़ को। तो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपका वो कन्फ्यूज़न दूर करने आया हूँ। कन्फ्यूज़न क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। हमारे कई साथियों ने कमेंट करके लिखा है कि सर, अगर हमें 10 मिनट के अंदर कितने की प्रेस करने पड़ेंगे जिससे हमारी स्पीड का पता चल जाए। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि की डिप्रेशन और स्पीड दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। आप इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। अब आप यूं बोलोगे कि सर ये अलग अलग कैसे हैं। हमारे को तो कई लोगों ने बताया था कि इतनी की डिप्रेशन अगर आप करोगे तो इतनी स्पीड बन जाएगी और इतने वर्ड आप लिखोगे तो इतनी स्पीड बन जाएगी। दोस्तों, अगर आपको किसी ने ऐसा बताया है तो आपको गलत बताया है। अब मैं छोटा सा उदाहरण आपको बताता हूं कि भाई की डिप्रेशन और वर्ड में क्या फ़र्क होता है। जैसे फॉर एन एग्जांपल, आपने कोई एक वर्ड लिखा इंग्लिश के अंदर, ठीक है। मैं बता देता हूं, आपने लिखा जैसे दिस, THIS। इसमें आपने कितने की प्रेस किए? 4। और वर्ड कितना बना? 1। अब टोटल अगर आपकी की डिप्रेशन की अगर बात करेंगे तो आपकी की डिप्रेशन तो 4 हुए, लेकिन वर्ड तो आपका एक ही हुआ। तो क्या आपने अगर 10 मिनट के अंदर जितना भी मैटर आपने टाइप किया है उनकी की डिप्रेशन आप अगर काउंट करोगे तो जरूरी नहीं है कि वो आपकी स्पीड बता दे। की डिप्रेशन आपको बता सकता है कि आपने 10 मिनट के अंदर 1000 की डिप्रेशन किए हैं या 1500 की डिप्रेशन किए हैं, ठीक है। लेकिन आप इससे स्पीड का आइडिया नहीं लगा सकते जब तक कि आपके पास कंप्यूटर नहीं होगा। कंप्यूटर आपको बता देगा कि आपने 10 मिनट के अंदर इतने तो की डिप्रेशन किए थे और इतनी आपकी स्पीड आई है। लेकिन आप अगर घर पर इसकी कैलकुलेशन करना चाहोगे तो आप नहीं कर सकते। अगर जैसे फॉर एन एग्जांपल आजकल जो वैकेंसीज निकलती है उसमें वो लोग बताते हैं कि आपको 8000 की डिप्रेशन करनी है 1 घंटे के अंदर, ठीक है। अब इन्होंने बता दिया, लेकिन आप इस 8000 की डिप्रेशन से ये पता नहीं कर सकते कि हमारी स्पीड क्या होगी। अगर कोई इस कैलकुलेशन में फंसेगा तो उसका टाइम खराब होगा, नतीजा कुछ भी निकलने वाला नहीं है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको 8000 की डिप्रेशन अगर 1 घंटे में करनी है तो आपकी स्पीड कम से कम 45 से 50 वर्ड पर मिनट की होगी। तब जाकर के आपकी लगभग स्पीड जो है आपके 8000 की डिप्रेशन से ज़्यादा आएंगे। ये बात बहुत ही माइनर है, बहुत बारीक है, लेकिन दोस्तों ध्यान से इसको समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी। मैं फिर बता रहा हूँ कि की डिप्रेशन और स्पीड दोनों अलग अलग चीज़ है। अब दूसरी बात ये आती है कि आप आइडिया कैसे लगाएं। जैसे वैकेंसी के अंदर आपको बता दिया कि भाई आपको 1 घंटे के अंदर 8000 की डिप्रेशन करने हैं। तो दोस्तों, ये उन्होंने आपको 60 मिनट का कैलकुलेशन बताया है 8000 की डिप्रेशन। आपको क्या करना है, आपको पर मिनट की कैलकुलेशन करनी है कि मुझे 1 मिनट के अंदर कितने की डिप्रेशन करने हैं, जिससे अगर मैं 60 मिनट में कैलकुलेट करूं तो मेरे की डिप्रेशन 8000 से ज़्यादा हो जाए। दोस्तों, बहुत छोटी सी बात है, आपको सीधा सा काम करना है, आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर आप इंग्लिश की टाइपिंग करते हैं तो सिर्फ कैरेक्टर से कैरेक्टर मैच करते हुए आपको चलना है। आपके की डिप्रेशन भी बढ़ेंगे और आपकी स्पीड भी बढ़ेगी, एक्यूरेसी भी बढ़ेगी। और जो पैरामीटर वैकेंसी के अंदर दिए हुए हैं 8000 की डिप्रेशन का, मैं निश्चित रूप से कह सकता हूं इस वीडियो के माध्यम से कि आप उनसे ज़्यादा ही अचीव करेंगे। तरीका आपको बता दिया मैंने। पोजीशन पे हाथ रखना है, जिस फिंगर के लिए जो बटन फिक्स है आपको उसी फिंगर से उसको प्रेस करना है और आपको टाइपिंग करते जाना है। दूसरी बात, कई लोग यूँ कहते हैं कि साहब हमारी तो 55 की स्पीड आ रही है और की डिप्रेशन का पता नहीं सर। तो भैया ऐसा नहीं होता है। स्पीड और की डिप्रेशन दोनों अलग अलग चीज़ है। अगर आपकी 55 की स्पीड आ रही है तो हो सकता है आपके 10,000 की डिप्रेशन भी हो सकते हैं, 10,500 की डिप्रेशन भी हो सकते हैं। अब इसके पीछे लॉजिक क्या है? लॉजिक सीधा सा यही है कि जैसे मैंने आपको बताया था कि THIS आपने 4 की डिप्रेशन की है और वर्ड बना 1। इसी तरीके से अगर आप बात करते हैं डॉक्यूमेंटेशन की, DOCUMENTATION, 13 की डिप्रेशन करने के बाद एक वर्ड बन रहा है तो आपकी की डिप्रेशन तो 13 हो गई, लेकिन वर्ड तो एक ही हुआ ना।
तो ये मेजर फैक्टर है की डिप्रेशन का और स्पीड का। तो इसलिए क्या है कि दोस्तों, आप जितना भी कन्फ्यूज़न लेकर के अब तक चल रहे हैं, मेरे दिमाग में कई दिनों से थी कि मेरे साथियों के साथ मैं ये जानकारी शेयर करूं। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको शेयर कर रहा हूं। और अब मैं आपको बताता हूं कि कंप्यूटर के अंदर आप जैसे टाइपिंग करते हैं, वो चाहे आप हिंदी की टाइपिंग करते हैं चाहे इंग्लिश की टाइपिंग करते हैं, क्योंकि मेरे वीडियो के ऊपर हिंदी की टाइपिंग सीखने वाले लोग ज़्यादा हैं और मैं चाहता हूं कि इस पर इंग्लिश की टाइपिंग वाले भी ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े। तो ये वीडियो मैंने आज बनाया है और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि इंग्लिश टाइपिंग क्योंकि वाइडर लैंग्वेज है, पूरे देश में चलती है, विदेशों में चलती है और काफ़ी लोग इसको देखते हैं। तो इंग्लिश के अंदर आपके की डिप्रेशन और स्पीड अलग अलग होती है, उसी तरीके से हिंदी के अंदर भी अलग अलग होती है। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल, हिंदी के अंदर आप एक छोटा सा शब्द लिखते हैं, उसके ऊपर आपको बहुत सारी की दबानी पड़ जाती है, लेकिन की डिप्रेशन तो आपके ज़्यादा हो गए, लेकिन वर्ड बहुत छोटा सा होता है। जैसे ऊँट लिखते हैं, तो ऊँट क्या है कि टोटली आपके अल्टर कीज के साथ लिखा जाता है। तो उसमें आपको टोटल 4 और 4 8 और 1 9 और 1 10 वर्ड, आप 10 बटन आप प्रेस करोगे तब जाकर के आपका ऊँट लिखने में आएगा। तो की डिप्रेशन तो आपके 10 हो गए, लेकिन शब्द क्या बना, 2 अक्षर का, तो वो दिखता बहुत छोटा है। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दोस्तों, ये जो कन्फ्यूज़न है आप इसको क्लियर कर लीजिएगा। बावजूद इसके आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो मेरे वीडियो पे आप कमेंट करिएगा, मैं आपको जवाब दूंगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि हिंदी टाइपिंग के अंदर आपके की डिप्रेशन कितने होते हैं और उसकी स्पीड आपकी कितनी आती है दोस्तों। तो चलिएगा, मैं आपको ये चीज़ भी आज क्लियर कर देता हूँ। सामने हिंदी का मैटर आ गया है और मैं इसको आपके सामने टाइपिंग करता हूँ। इसमें मैंने 5 मिनट सेट कर रखे हैं, मैंने पहले से अपनी पोजीशन ले ली है।
मेरी स्पीड के बराबर कंप्यूटर भी नहीं चल पा रहा है दोस्तों। मेरी स्पीड के बराबर कंप्यूटर भी नहीं चल पा रहा है दोस्तों। तो ये जो मैटर है ये मैंने आपको करके दिखाया है, और अब आप इसको देख सकते हैं कि किस तरीके से मैं जैसे इसको कर रहा हूँ। कंप्यूटर भी रुक गया है। मैटर मेरे पास काफ़ी कुछ है लेकिन अभी भी हैंग हो गया है। तो मैं आपको देखिएगा रिजल्ट दिखा देता हूँ कि मेरा जो रिजल्ट है वो कितना आया है। ये देखिएगा, ये रिजल्ट आ रहा है। 2 मिनट और 4 सेकंड मैंने टोटल टाइपिंग करी है, और मैंने राइट वर्ड लिखे हैं 218 और रॉन्ग वर्ड हुए हैं 8। स्किप मैंने एक भी वर्ड नहीं किया है, डबल भी मैंने एक भी नहीं किया है, और टोटल की प्रेस की है मैंने 1146। बैक स्पेस मैंने 7 बार यूज़ किया है, शब्द एक भी डिलीट नहीं किया है, और टोटल वर्ड एरर जो है वो 8 आ रही है, और नेट वर्ड पर मिनट स्पीड आ रही है मेरी 105.22, और एक्यूरेसी आ रही है मेरी 96.46। तो ये स्पीड मेरी थी दोस्तों। मैंने पिछले 8 महीने तक कंप्यूटर के हाथ नहीं लगाया है। आज मुझे आप लोगों की बहुत ज़्यादा आवश्यकता महसूस हुई, इसलिए ये वीडियो मैंने आपको बनाया है दोस्तों। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो आप लाइक करिएगा, आपके दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, और अगर आपको बावजूद इसके कोई भी चीज़ समझ में नहीं आती है, मैं हमेशा आपके लिए तैयार हूँ, मैं आपके अपने जवाब देने के लिए। तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करिएगा, मैं हमेशा आपको जवाब देने के लिए तत्पर हूँ। इसी के साथ मैं इस वीडियो को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत।